Assalamu alaikum everyone, this is Mohammad Uwais from Pakistan Stock Exchange. I look after the business development initiative that we take around, and our focus is to enhance listing activities in the capital market. Today we have arranged this webinar to discuss the capital formation through Pakistan Stock Exchange. As a textbook definition, formation of capital is basically net capital accumulation that could be in form of added equipment, in assets, etc. Hopefully, after this webinar, the listeners, the viewers will have the better idea and understanding of capital formation through exchange, the factors involved, perfect timing to execute this. To enlighten us on this topic, on the discussion, we have Mr. Mohammad Suhail, Chief Executive, Topline Securities. Mr. Suhail has been part of the capital market for more than 25 years now. He has also served as director for PSX, CDC, PMAX, and JCR VIS, which is a rating agency. He was awarded as the best salesperson in Pakistan for 10 years by Asia Money. This is one of his major achievements, I would say, highlighted one. He's also part of the Board of Governors as alumni representative for IPA. Assalamu alaikum, sir. Thank you for joining in this discussion. Thank you, Awais. Thank you very much. So, sir, as we start off for this discussion on the capital formation through exchange, I would want you to highlight what you often talk about growth, expansion, and story of companies that got listed, raised capital through exchange, and then became a success story or became a better conglomerate. So, for the interested companies, could you brief the concept of capital formation and overall procedure of how a company gets listed in exchange? Okay, once again, thank you, Pakistan Stock Exchange, and thank you, Awais. I think this is a very good initiative, and think this platform will help both the issuer and the investors in understanding how the process works, or kis tarha operational side kya hoti hai, kya advantages hote hain. So coming to your question on capital formation, dekhiye aapne capital formation ki ek brief definition to de di, but I think capital formation is directly linked to wealth creation. So once you raise capital through the exchange, which means the intention is ki aap issuer apne liye bhi wealth create karega aur investors ke liye bhi wealth create karega. So capital can be raised at Pakistan Stock Exchange through many ways, but the most commonly is through equity, yani aapne shares offer kiye, but through debt bhi ho sakta hai, which is TFCs and Sukuks, or hybrid bhi ho sakta hai, jo samajhte hain convertibles bhi hote hain, although Pakistan Stock Exchange mein kam hai listed ya nahi hai, but ye bhi ho sakte hain, aur humne dekha hai convertibles and preference shares bhi aate rahe hain. So jis tarah Awais aapne bataya, like in most of the cases, companies raise equity capital for buying machinery, for buying new assets, for investing in technology, for starting a new business, for expanding the existing product line. Aur Pakistan ke case mein jahan pe interest rates bada high hota hai, many companies do come to raise capital for their running finance needs, yani working capital mein bahut paison ki zarurat hoti hai, and as you know that in case of Pakistan, banks jo hain wo normally clean lending nahi karte, baghair collateral ke lending nahi karte, to wo bhi capital formation mein aa jata hai. And I think you just mentioned about some Pakistani companies. I think jo historically duniya mein bhi ye trend hai, jo Pakistan mein bhi hai, jo bade groups hain. अगर आज दाऊद ग्रुप या बाबर अली ग्रुप या लकी ग्रुप या मंशा ग्रुप विच इज निषाद ग्रुप, अगर वो लिस्टेड नहीं होते तो शायद वो इतने बड़े नहीं हो सकते थे. सो देर आर अदर कंपनीज विच आर बिग विदाउट बीइंग लिस्टेड, मगर पाकिस्तान की हिस्ट्री और दुनिया का जो कैपिटल मार्केट मॉडल है वो सजेस्ट करता है कि अगर वो लिस्ट हो जाते हैं तो आई थिंक उससे ज्यादा बड़े होते हैं. देन कमिंग टू योर सेकंड पार्ट ऑफ द क्वेश्चन, प्रोसेस क्या होता है. आई थिंक प्रोसेस में द कंपनी, द एंटरप्रेन्योर, द पार्टनरशिप और द पीपल हु आर डूइंग बिजनेस, एक तो उनका विजन क्लियर होना चाहिए कि उनको लिस्ट करवाना है कि नहीं करवाना. तो वन फर्स्ट पार्ट इज डिसीजन मेकिंग जो प्रोसेस में होता है, आपने कहा. I think the second part is go and meet a few advisors. Acha, Pakistan mein ab cheezein kafi had tak transparent aur achhi ho gayi that
the advisors, जिसको हम consultant to the issue कहते हैं, are licensed by the SEC. So पहले आप देख लें कि who are the licensed consultant to the issue. आप उनसे meeting करें, उनसे advice लें. And once you make up your mind, आप उनको appoint कर दें. अच्छा, appointment के बाद there are जो हमने देखा है पाकिस्तान में, वो होता है कि प्रिपरेशन होती है कि बीइंग एडवाइजर कंसल्टेंट, जैसे अगर टॉप लाइन है तो हम एडवाइज करते हैं कि आपने अपने बुक्स ऑफ अकाउंट को सही करने हैं, आपने अपने जो ऑडिट्स हैं, चाहे वो सेल्स टैक्स है, एक्साइज है, इनकम टैक्स है, उनकी कंप्लाइंस करनी है, जो अपने रिलेटेड पार्टी जो लेन देन होता है अक्सर फैमिली ओन बिजनेसेस में, ये बहुत ही कॉमन होता है, उसको हम आर्म्स लेंथ कराते हैं. ऑडिटर्स अगर हाई क्वालिटी नहीं है तो वी रिकमेंड टू हायर अ न्यू ऑडिटर, उसमें काफ़ी टाइम लग जाता है. बट वंस दैट प्रिपरेशन इज डन, देन वी रिकमेंड द इशूअर या जो कंपनी जो पैसा रेज करना चाह रही है कि वो स्टॉक एक्सचेंज जाए, अप्लाई करे लिस्टिंग के लिए. उनका एक डॉक्यूमेंट बनता है जिसको प्रोस्पेक्टस कहते हैं, दैट कंटेन्स इंफॉर्मेशन अबाउट द कंपनी, पैसा क्यों रेज किया जा रहा है, मार्केट डायनेमिक्स क्या है, उसकी फैक्ट्री कहाँ पर लोकेटेड है, एंड थिंग्स लाइक दिस. फिर स्टॉक एक्सचेंज उसको अप्रूवल देती है, उसके कमेंट्स लेती है पब्लिक से, फिर वो SECP के पास अप्रूवल के लिए जाता है, और जो लास्ट प्रोसेस होता है या लास्ट लेग होता है ऑफ द होल प्रोसेस विच इज़ वेरी क्रूशल इज गोइंग इनटू द मार्केट, मार्केटिंग द IPO एंड रेजिंग मनी. तो बेसिकली अवेस टू योर क्वेश्चन के प्रोसेस क्या होता है, तो प्रोसेस इज जस्ट टू समराइज, मेक अ डिसीजन, हायर अ कंसल्टेंट एंड देन स्टार्ट वर्किंग फॉर raising money through the Pakistan structure. So like adding on to that, like consultant ka role starts from preparing the company to marketing it to the investors, aur pura listing ka process jo hai wo consultant aake pura uska wo kar raha hota hai. So building on this discussion further, you must have gone through a lot of number of companies who have approached you, kafi aati hongi aapse discussion karti hongi to get listed again or not, how to go about. So what do you think that at what stage or point in the life cycle of a company it's the optimum time to go and get listed? Ke aisa bhi hai ke yahan se aage bagair growth jo hai bagair listing ke nahi ho sakti, ya kya aisi cheez hoti, kya aisa point hota hai for a company to think ke ab listing hi important hai to grow further? Dekhiye, optimum level differs from company to company, from sector to sector. बट एज आई मैंशन अवेस अर्लियर, दो फैसले बहुत ही ज़रूरी हैं. एक तो जो ओनर्स हैं या जो पार्टनर्स हैं या जो फैमिली मेम्बर्स हैं, उनका विजन, उनका ऑब्जेक्टिव क्लियर होना चाहिए कि उनको लिस्ट होना है कि नहीं होना. आई थिंक इसका सवाल इस तरह करने कि उनको ये फैसला करना है कि उनको अपने बिजनेस में दूसरे छोटे शेयर होल्डर्स को शामिल करना है कि नहीं करना है. ये पाकिस्तान जैसे मुल्क में ये बड़ा सेंसिटिव और बड़ा मुश्किल फैसला होता है. सो आई थिंक वन फर्स्ट स्टेप इज दिस. फिर सेकंड, जो हमने देखा है प्रैक्टिकली, बहुत सारे लोग राजी हो जाते हैं, बट जब उनको बुक्स ऑफ अकाउंट्स को बेहतर करने का या ट्रांसपेरेंट करने का कहा जाता है तो फिर वो बैकफुट पे चले जाते हैं, वो अपना डिसीजन को चेंज कर देते हैं. तो आई थिंक द फर्स्ट टू डिसीजन इज मेक अ डिसीजन, मेक अ विजन, मेक एन ऑब्जेक्टिव, एंड द सेकेंड इज आप उस अपनी चीज़ों को प्रॉपर कर लें एज पर दी जो भी अकाउंटिंग लॉज हैं, स्टैंडर्ड्स हैं. अच्छा, आपका सवाल आया कि ऑप्टिमम लेवल कब होता है. आई थिंक आइडियली, थ्योरेटिकली ऑप्टिमम लेवल तो वो होता है कि जब एक शेयर होल्डर है या ओनर है, वो समझता है कि मेरे पास फंडिंग लाइंस अब ख़त्म हो गई हैं, और अगर मेरे पास पैसे आ जाएँ तो आई कैन ग्रो द बिजनेस से बाई 20-30% in terms of profits. So that is the optimum time. अब पाकिस्तान जैसे केस में ये मसला, एक छोटा अगर बिजनेसमैन है और उसके पास ज़्यादा सिक्योरिटीज़ नहीं है, तो उसको तो आई थिंक फ़ौरन अपने लाइफ साइकिल में 2-3 साल के बाद, 4-5 साल के बाद, उसको चूंकि वर्किंग कैपिटल की ज़रूरत होती है, वो आ जाएगा. मगर बिग कॉन्ग्लोमरेट्स हैं जिनके बहुत बड़े बिजनेस हैं, उनके पास एसेट्स हैं, तो उनके लिए हो सकता है वो लाइफ साइकिल में कुछ 10-12 साल आए कि उसने अपनी खुद की एक्विटी से एक्सपेंशन की या फैक्ट्री लगाई, फिर फैक्ट्री को प्लेज करा के बैंक से लोन लिया, फिर बैंक से लोन लेने के बाद उसने दूसरे शहरों में एक्सपेंड किया, और फिर जब बहुत ज़्यादा वो एक्सपेंड कर लेता है तो फिर
एक लिमिट बैंक की होती है जो जो फिल हो जाती है, तो फिर वो एक फाइनेंसिंग का नया सोर्स के लिए वो 8-10 साल के बाद मार्केट में आता है। फिर कुछ ऐसी कंपनीज होती हैं कि जो बड़ी प्रोग्रेसिव होती हैं, मे बी एंग्रो ने किया था, बहुत सारी कंपनियों ने, जिनके पास पैसों की कमी नहीं होती, बट वो चाहते हैं कि हम अपनी विजिबिलिटी को बढ़ाएं, हम अपने बेनिफिट्स को छोटे शेयर होल्डर्स के साथ शेयर करें, ताकि हमारा कोई दूसरा वेंचर आए 10 साल के बाद, 15 साल के बाद। तो वो भी कभी कभार रीजन हो सकता है या ऑप्टिमल लेवल हो सकता है। तो आई थिंक वर्किंग कैपिटल की जब दुश्वारी शुरू हो, एक्सपेंशन आपकी रुक रही हो, दैट इज एन ऑप्टिमल टाइम फॉर बिग बिजनेसेस। वंस योर क्रेडिट लाइंस फ्रॉम द बैंक्स आर क्रिएटिंग इश्यूज, तो वो भी हो सकता है। तीसरा एक ये होता है, ये तो बेसिकली हमने जिक्र कर लिया आईपीओस का। एक होता है ऑफर फॉर सेल भी हो सकती है। फॉर इंस्टेंस, अगर एक फैमिली है वो टेक्सटाइल में है और वो समझती है कि उसको अभी टेक्नोलॉजी में जाना है या उसको इंजीनियरिंग में जाना है, बट दे हैव वेरी लिमिटेड फंड्स विद देम, सारा पैसा उनका टेक्सटाइल में लगा हुआ, दे कैन सेल देयर ओन शेयर्स। तो इसको ऑफर फॉर सेल कहा जाता है, जो आईपीओ ही होता है बट थोड़ा सा डिफरेंट होता है, विच मीन्स पैसा जो है वो स्पॉन्सर के पास जा रहा होता है। तो वो भी एक ऑप्टिमल लेवल हो सकता है व्हेन द फैमिली थिंक दैट दे शुड बुक देयर प्रॉफिट्स एंड इन्वेस्ट इन सम अदर बिजनेसेस। तो हमने देखे हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में भी बहुत सारी ऐसी कंपनीज आई हैं जिन्होंने अपने शेयर्स बेचे हैं, और कभी कभार इस तरह भी होता है कि वो आईपीओ भी कर रहे होते हैं, पैसा कंपनी में भी आ रहा है और शेयर्स भी बेच रहे होते हैं। सो टू आंसर योर क्वेश्चन, ये ऑप्टिमल जो टाइम है वो डिफर करता है फ्रॉम कंपनी टू कंपनी, मगर आइडियली हम जो सजेस्ट करते हैं उन कंपनीज को, कि कम से कम उनके 4-5 साल की हिस्ट्री हो और प्रूवन हिस्ट्री हो, जिसमें रेवेन्यू अर्निंग्स में ग्रोथ आ रही हो, जिसमें उसकी ओवरऑल जो रिलेशनशिप है विद बैंक्स वो इम्प्रूव हो रहे हों। तो ऑप्टिक्स अगर अच्छे होंगे तो वो आइडियल टाइम होता है। प्लस आपको पता है कि स्टॉक एक्सचेंज में देर इज अ मिनिमम कैपिटल रिक्वायरमेंट, तो वो कैपिटल रिक्वायरमेंट भी रीच करना जरूरी है। बट जो डायनेमिक्स हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के, ऑल्दो पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज इज अ रिलेटिवली स्मॉलर एक्सचेंज, तो अमाउंट में हम कहते हैं कि कोई को अगर अगर 50 करोड़ से 1 अरब मिनिमम रिक्वायरमेंट हो तो हम उसको रिकमेंड करते हैं, या उससे ज्यादा हो तो आए। अगर बहुत कम रिक्वायरमेंट है, अगर 10 करोड़, 15 करोड़, 20 करोड़ है, तो वी रिकमेंड के वो बिजनेस को ग्रो करे और फिर नॉर्मल काउंटर पे आए। या फिर उसके लिए हल ये है कि अगर उसको 5 करोड़ की या 10 करोड़ की या 25 करोड़ की जरूरत है, वो स्मॉल बिजनेस है, तो देन वी रिकमेंड इंस्टेड ऑफ गोइंग इन टू द नॉर्मल काउंटर वो फिर जैम बोर्ड पे चला जाए, क्योंकि नॉर्मल काउंटर पे बहुत छोटी अमाउंट के साथ आई थिंक वो फिजिबल नहीं होता। तो ये कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जो ट्रिगर करते हैं व्हेन द कंपनी शुड गो फॉर लिस्टिंग। So, like to summarize the points you just mentioned, number one is के funding lines की requirement आ रही हो and वो complete हो चुकी हो और कोई से funds arrange नहीं हो. So one is the most important is raising capital funds आप generate करें and you invest in your further company की growth में. Number two, you mentioned कि other than raising funds, the visibility factor is very important कि अगर कोई company को अपनी visibility बढ़ानी है despite उनके पास funds हैं, they don't need to list, but again visibility बढ़ जाती है becoming a public listed company. People know more about the company once the company is listed, जैसे हमने काफी history में देखा. And the third thing you mentioned about offer for share sale के through company अपने sponsors अपनी जो है investment को diverse कर दे and the company gets listed on the stock exchange. And you also mentioned about the gem board कि अगर कोई company की जिसकी requirement of funds जो है वो इतने 50 करोड़ से कम की, जैसे आपने मेंशन किया अराउंड 15 करोड़, 20 करोड़ या 5 करोड़ है, दे कैन गो एंड एक्सेस द रेस्ड फंड्स थ्रू जैम बोर्ड. अगेन दैट्स अ अनदर फॉर्म ऑफ पब्लिक लिस्टिंग. उसमें एक्रेडिटेड इन्वेस्टर प्ले द गेट द इन्वेस्ट इन द कंपनी. अगेन फर्दर लाइक आई वुड वांट यू टू हाईलाइट इफ इज इट बेनिफिशियल फॉर अ कंपनी इफ दे डिसाइड कि हम रेस कर रहे हैं एंड वी हैव टू इन्वेस्ट फर्दर इन एन इंफ्रास्ट्रक्चर, और दे कैन ओनली फॉर नाउ दे कैन लिस्ट ओनली एंड वो बाद में उस कैपिटल को यूटिलाइज कर रहे हो. इनिशियली उनका कोई
edit koi for now growth plan now ya investment as in nahi ho, but once they have that funding uske baad wo uske upar ja rahe ho, maybe invest in new ventures, maybe take over ya merge karke ya koi acquisition karke expand kare apna portfolio ko. So is it like beneficial in a way ke aap us tarah bhi ja sakte hain ya sirf abhi focus apni company ki growth pe? देखिए आइडियली जो जो इन्वेस्टर है उसको आपको रीजन बताना पड़ता है व्हाई यू आर रेजिंग मनी, और प्रोस्पेक्टस जो है पाकिस्तान में भी और दुनिया भर में भी उसमें पूरा एक चैप्टर होता है फंड यूटिलाइजेशन का, और फिर उस कंपनी को आफ्टर लिस्टिंग रेगुलेटर को बताना भी पड़ता है कि अगर उसने पैसे पहली दफ़ा रेज किए जिसको हम IPO कहते हैं, या उसने पैसे लिस्टिंग के बाद रेज किए जिसको हम राइट्स कहते हैं, उन दोनों सूरतों में रेगुलेटर को बताना पड़ता है कि आपने पैसे क्यों लिए हैं. तो आइडियली तो ये है कि आप बताएं कि देखें आई विल एक्सपेंड इट बाय इन्वेस्टिंग इन टेक्नोलॉजी, ये एक बहुत ही वैलिड रीज़न है, आजकल टेक्नोलॉजी का दौर भी है. या जो नॉर्मली पाकिस्तान में होता है कि वो कह रहे होते हैं कि हमारी एक्सपेंशन हमें करनी है, हमारी फैक्ट्री है कराची में, हम उसको लाहौर में भी लगाएंगे, या फिर आपको एक्सप्लेन करना होता है कि मेरी जो प्रोडक्ट है उसमें सिमिलर प्रोडक्ट में मेरे पास एक्सपर्टीज हैं बट पैसे नहीं हैं. फिर कुछ एक्विजिशन होते हैं, अगर एक प्रोड्यूसर है फॉर इंस्टेंस एक गाड़ी का प्रोड्यूसर है, वो कहता है कि मैं जो हूँ स्पेयर पार्ट्स की कंपनी को एक्वायर कर लूँगा, उसकी सिनर्जीज होंगी, वर्टिकल इंटीग्रेशन फॉरवर्ड इंटीग्रेशन वो होता है. मैं आपको एग्जाम्पल दूँ और ये बड़े रीजन वैलिड होते हैं, उसको रेगुलेटर भी देखता है. जैसे मैं आपको दो एग्जाम्पल दूँ, हमने एक ऑर्गेनिक मीट कंपनी थी, दे आर नाउ माशाल्लाह वन ऑफ द लार्जेस्ट एक्सपोर्टर्स ऑफ मीट फ्रॉम पाकिस्तान. तो उनका मसला वर्किंग कैपिटल का ही था, उनके पास क्रेडिट लाइंस नहीं होती थी, और जो उनका बिजनेस मॉडल था कि दे बाय काउज एंड दूसरे जानवर खरीदते हैं, फिर उसको हाइजेनिकली शरिया तौर पर उसको ज़बा करके उसको एक्सपोर्ट करते हैं. तो जिस दिन जिस साल उन्होंने IPO किया उसके बाद के दो साल उनकी सेल्स और प्रॉफिट में ठीक ठाक ग्रोथ आई. इसी तरह सिटी फार्मा क्या था, तो उसका ऑब्जेक्टिव था कि वो अपना जो API था फॉर्मुलेशन था मेडिसिन, उसकी जो फैक्ट्री थी उसमें एक्सपेंशन कर रहे थे, और हमने देखा कि उन्होंने जब वो पैसा रेज किया तो उनकी सेल्स 50% बढ़ गई, प्रॉफिट डबल हो गए अगले साल. तो मेनली जो रीज़न है वो डिक्लेयर करना अच्छी बात है. ये हो भी सकता है कि आपने पैसा रेज कर लिया, मार्केट कंडीशंस अच्छी हैं और आपने पैसा रेज कर लिया और फिर उसको डिप्लॉय किया, दैट्स आल्सो डूएबल, मगर फिर वो कन्विंस करना इन्वेस्टर को थोड़ा मुश्किल हो जाता है कि वो पैसों का क्या होगा. तो आइडियली जो यूजेज ऑफ फंड है कि पैसा जो हम रेज करेंगे थ्रू इक्विटी वो कहाँ यूज होगा वो बताना बहुत इंपॉर्टेंट है. अलबत्ता ये है कि जो दूसरा IPO होता है जिसको ऑफर फॉर सेल कहते हैं, उसमें तो स्पॉन्सर अपनी शेयर बेच रहा होता है, या कभी कभार ये भी होता है कि प्राइवेट इक्विटी इन्वेस्टर है जिसने 10 साल पहले 20% शेयर लिए, अब उसको एग्जिट लेना है और उनके एग्रीमेंट में था कि एग्जिट होगा थ्रू लिस्टिंग. तो उस केस में आपको रीजन नहीं बताना पड़ता, उस केस में जो भी पैसा रेज होता है दैट गोज टू द शेयर होल्डर. सो टू आंसर योर क्वेश्चन, एक वैलिड रीजन के साथ ही मेरे ख्याल में ऑब्जेक्टिव के साथ ही लिस्टिंग के लिए आना चाहिए, ताकि रेगुलेटर के लिए भी आसानी हो अप्रूवल में और इन्वेस्टर्स के लिए भी एक फ्यूचर पाथ हो कि ये जो मेरा पैसा है वो यहाँ पे इन्वेस्ट होगा एंड दिस इज द रिटर्न दैट आई एम एक्सपेक्टिंग टू बी गेटिंग फ्रॉम दिस इन्वेस्टमेंट. अच्छा सर, व्हेन वी टॉक अबाउट लिस्टिंग फंड्स रेज करना गेटिंग ऑन द एक्सचेंज, a lot of time issuers ke end pe hame hamesha se ek fear milta hai ki once you go on public, aap publicly apne company list hoti hai, shareholders aate hain, public get involved, ya institutional investor hota hai, who can be anyone, so there is a possibility that sponsors or the actual owners they might lose control because of ownership dilution or they might face forced takeover. So what's your take on that? देखिए ये बिल्कुल आपका टिपिकल क्वेश्चन है जो जिसकी वजह से पाकिस्तान में लिस्टिंग्स रिलेटिवली कम हो रही है. ये फेयर है, ये ऐसा होता नहीं है. अवेस हमने देखा है कि देर आर लाइक 500-600 कंपनियां लिस्टेड हैं, उसमें से मैंने देखा कोई
मतलब देर आर डजन ऑफ कंपनीज जिनका स्पॉन्सर्स के शेयर होल्डिंग कम है. अब मैं आपको एग्जांपल दूं, हबको में स्पॉन्सर्स की शेयर होल्डिंग इज लेस देन 50% बट वो उसको स्मूथली चला रहे हैं. सिस्टम्स लिमिटेड जो 4 अरब की कंपनी 7 साल में 140 अरब की कंपनी हो गई है, उसमें भी जो स्पॉन्सर्स हैं उनकी शेयर होल्डिंग 50% से कम है. इसी तरह TRG में भी जो मेन स्पॉन्सर्स हैं उनकी होल्डिंग कम है. तो मेरे ख्याल में ये फेयर ज़रूर है और एक्चुअली ये होता नहीं है. मैं आपको एग्जांपल दूं, जो आज कानून है स्टॉक एक्सचेंज का, उसमें 25% आपको ऑफर करना पड़ता है. तो वो जो 25% आप ऑफर करेंगे, सो दैट विल गो टू थाउजेंड्स ऑफ इन्वेस्टर्स. तो हमने देखा है कि थाउजेंड्स ऑफ इन्वेस्टर्स जो हैं वो एक प्लेटफॉर्म पे नहीं आते कि हमें एक माइनॉरिटी शेयर होल्डर का डायरेक्टर लगाना है. ऑल्दो तो उनका राइट है लगाना, बट वो होता नहीं है. अब वर्स्ट केस में समझे कि एक पार्टी ने ओवर द पीरियड 3-4 ईयर 9-10% शेयर ले लिए, तो वो अपना एक डायरेक्टर पुट कर देगा. तो स्पॉन्सर्स जो हैं, जो 7 डायरेक्टर से 4-5 साल तक उन्होंने लिस्टिंग के बाद चलाया, अगर 7-8 साल के बाद या 4-5 साल के बाद एक डायरेक्टर आ जाता है, तो कोई वो बहुत ज़्यादा उसमें डिसीशन मेकिंग में वो आपको एडवाइस दे सकता है, विच इज़ गुड. बल्कि ऑप्टिक्स के लिए भी अच्छा है कि आपके बोर्ड पर एक आउटसाइड माइनॉरिटी शेयर होल्डर डायरेक्टर है. बल्कि दुनिया भर में तो कानून होता है कि आपने रखना ज़रूरी है, पाकिस्तान में इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का है बट माइनॉरिटी का कानून नहीं है, बट आ भी जाए तो मेरे ख्याल में इसमें फेयर की बात नहीं है. अगर आपने 25% ऑफर किए हैं तो मैक्सिमम 2 डायरेक्टर आ जाएंगे, एंड इफ इट इज अ बोर्ड ऑफ 7 डायरेक्टर्स सो द फैमिली विल स्टिल रिटेन अ मेजॉरिटी. और हमने देखा है, जिस तरह मैंने एग्जांपल दी आपको हबको की या TRG की या सिस्टम की, हम भी काफी बोर्ड पर रहे हैं, वो बल्कि वैल्यू एड करता है कि वो फैमिली है जिसने क्या है. और अगर एक अव्वल तो आते नहीं है. अब देखें, हमने जो IPO पिछले 4-5 साल में देखे हैं, कोई किसी में माइनॉरिटी का डायरेक्टर अभी तक तो नहीं आया. और अगर एक अदर आ भी जाता है तो हमारा एक्सपीरियंस ये रहा है कि वो आपको वैल्यू प्रोवाइड करता है, वो आपको अच्छे इनपुट देता है, वो आपको अच्छे आइडिया देता है, मगर फैमिली का कंट्रोल लूज नहीं होता. बल्कि हमने तो ये भी देखा है कि फैमिली को फ़ायदा ये होता है कि उसकी वैल्यू एडिशन से जब मार्केट कैपिटलाइजेशन बढ़ती है, तो जो 75% शेयर है फैमिली का, वो फैमिली कभी कभार डाइवेस्ट भी कर देती है मार्केट में. कुछ अरसे के बाद जो आपके शेयर्स होते हैं वो अलाउड होते हैं टू बी सोल्ड इन द मार्केट. तो आई थिंक इससे तो फायदा ही होता है. तो आई थिंक ये फेयर जरूर है. सो दिस इज मोर लाइक अ थ्योरेटिकल, एक्चुअली ऐसा होता नहीं है. और मैंने अपने 25 साल में सिवाय 3-4 कंपनियों के कोई होस्टाइल टेक ओवर आउट ऑफ 500-600 कंपनीज होता हुआ नहीं देखा. क्योंकि हम एक रेगुलेटेड मार्केट होती है हमारी, और उसकी वजह से ही ज्यादा डिस्कनेक्ट हो गया. लेट्स पॉज इट हियर. Apologies for the stoppage. I think Suhail's internet issue which where he's joining us in a minute. So once he joins, we will resume the discussion. Sorry, away something went wrong. I'm back again. No issues. Can you hear me? Yeah, I can hear you. Acha,
just I was just summing up to your point of view, okay, to companies that get listed, instead of the like disadvantage of losing control of the company, at times the sponsors do get benefit, because outside party or outside investor jo bhi hai uski ek addition hota hai from the advisory point of view, agar wo directorship pe aata bhi hai, in case agar wo ban jata hai minority shareholder banke ek director aa bhi jata hai, so that can add value. You gave example of Hubco Systems Limited, TRG, ke jahan pe holding of actual sponsors or owners is lesser than the overall shareholders and companies are running very well. To wo agar overall governance structure jo hai, I think ke wo agar bana hua ho to companies don't face that issue. And is it also possible because ke ek regulated environment hai aur regulatory concerns bhi saath mein chal rahe hote hain, if there is an investor jo iski ownership bahut theek thaak badh rahi hai to there will be regulator coming in, do you think that's also one of the reasons ke koi hostile takeover nahi ho raha hota? नहीं बिल्कुल, बहुत सारे बार्स हैं. अच्छा अवेश, जस्ट सॉरी टू बॉदर यू, आई थिंक आई कैन नॉट ओपन माय वीडियो, इफ यू कैन जस्ट प्रोवाइड मी वन मिनट. जस्ट या सो लेट मी आंसर योर क्वेश्चन. बिल्कुल, जो इश्यूअर है उसके लिए काफी सपोर्ट है फ्रॉम द रेगुलेटर. फॉर इंस्टेंस, इफ एनी group of or anybody who wants to acquire more than 10% shares, to pehle to wo intimate karta hai to the exchange and to the SECP ki I have more than 10% shares, number one. Iske baad after 10% he becomes a substantial shareholder, aur iske baad jab bhi wo shares khareedta hai ya bechta hai they have to report to the exchange. Phir ek hurdle rate aata hai which is 30%. अगर उस कंपनी का फ्री फ्लोट 30% होगा तो ही वो 30% रीच करेगा, बट नॉर्मली कंपनी कम्स विद 25% ऑफरिंग. जब 25% ऑफरिंग होगी तो वो शायद ब्रीच नहीं कर पाता, बट अगर वो 30% के करीब पहुंचेगा तो उससे पहले उसको पब्लिक ऑफर देनी जरूरी है, वेयर बाय माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स के उसको शेयर एटलीस्ट 50% खरीदने पड़ेंगे. सो विच मीन्स के ना सिर्फ उसके लिए एक हर्डल है टू इंक्रीज द शेयर होल्डिंग, बट वो हर्डल को वो क्रॉस कर सकता है बाय गिविंग अ टेंडर ऑफर जो बहुत ज्यादा मार्केट की प्राइस से हाई प्राइस होता है माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स को. तो उसका फायदा माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स को भी हो जाता है डायरेक्टली, और इनडायरेक्टली चूंकि वैल्यूएशन बढ़ती है तो ओनर्स को भी फायदा हो जाता है. और अगर वो 30% उसने एक्वायर भी कर लिया तो अवेस, इफ देर आर 7-8 डायरेक्टर्स तो वो 2 डायरेक्टर्स से ज्यादा नहीं ला सकता है. तो इसीलिए मैंने कहा कि वो फेयर जो है वो अनफाउंडेड है. हाँ, अनलेस कंपनी के स्पॉन्सर अपने शेयर बेच दें और वो डाइल्यूट होते जाएं, तो फिर एक बहुत ही रिमोट चांस है. जिस तरह मैंने कहा, इन द लास्ट 20-25 years मैंने 2-3 से ज्यादा टेक ओवर्स इस तरह होते हुए नहीं देखे आउट ऑफ 500-600 कंपनीज. सही. सो लाइक अगर जैसे एसएमईज भी होते, नाउ आई थिंक यू कैन ओपन. हां, वीडियो आ रही. सो अगेन वही वाली चीज आ गई. सो सिंस रेगुलेटरी पर्सपेक्टिव से स्पॉन्सर्स आर प्रोटेक्टेड, ओनरशिप आपकी प्रोटेक्टेड है, सो फॉर एसएमईज इफ दे कंसीडर गोइंग थ्रू द जेम बोर्ड, उनको भी इतना अपना स्टेक नहीं देना पड़ेगा. आई एम टॉकिंग अबाउट फ्रॉम अ पर्सपेक्टिव के हमारे यहाँ जो टेक सेक्टर की जो एसएमईज होती है, दे वॉन्ट टू ग्रो, बट दे अगेन दे आर नॉट फाइनेंशियली साउंड दैट मच, क्योंकि उनका फोकस टेक पे है, उनको नहीं इतनी अंडरस्टैंडिंग है. दे फियर के हमारा एक अगर हम कुछ एक वेंचर है जो ग्रोइंग है, इफ वी गेट इन टू द पब्लिक लिस्टिंग थ्रू जैम बोर्ड, तो मे बी हमारे लिए ये मुश्किल हो जाएगा कि हमारे ही वेंचर को कोई और टेक ओवर करेगा. बट क्योंकि रेगुलेटरी साइड से आप प्रोटेक्टेड हो तो उसको कोई आके टेक ओवर नहीं करेगा. That's right. I think takeover related चीजें का कानून for both normal counter and jam board is similar. अगर आपने 25% offer किया या 30% offer किया तो technically nobody can take over because you have the majority. मगर आपके sponsors ने shares बेच दिए या आपने offer more than 50% किया तो theoretically takeover हो सकता है, but again practically एक shareholder का सारे share खरीदना उसमें बहुत time लगता है. Number one, फिर जिस तरह मैंने कहा 10% और 30% पे hurdles भी create हैं.
बट आपने जो जैम का जिक्र किया, बट जैम में ये आसानी ज़रूर है कि जो अप्रूवल प्रोसेस है उसका टाइम बहुत कम हो जाता है, क्योंकि प्रोस्पेक्टस एक तरह से डिटेल्ड एक लीगल डॉक्यूमेंट होता है, और जो जैम में प्रोस्पेक्टस नहीं बनता है, एक स्टैंडर्ड स्टॉक एक्सचेंज ने काफ़ी आसानी कर दी है, एक स्टैंडर्ड प्रेजेंटेशन है जिसको हम आईएम कहते हैं या प्रेजेंटेशन कहते हैं वो बनती है, प्लस जो एसईसीपी के अप्रूवल है दैट इज़ नॉट नीडेड इन जैम, तो वहाँ जो कोई एक दो महीने का टाइम लगता है एट एसईसीपी वो भी सेव हो जाता है। तो आई थिंक जैम जो है उसमें डॉक्यूमेंटेशन इज लेस, प्रोसेसिंग टाइम इज लेस, बट अगेन the amount of money that you can raise through JAM is also very limited. Sir, I think हमारी जो discussion overall है उसमें overall अब तक तो जो लोगों को idea हो चुका होगा if they are considering to become issue or raise funds through exchange, so what's the procedure like कि पहले consultant को appoint करना है और फिर किस तरह से प्रिपरेशन में उनको कंसल्टेंट कैन हेल्प एनी जो सीटीआई एसईसीपी लाइसेंस सीटीआईज है हमारे, व्हाट फैक्टर्स दे शुड कंसीडर अगर उनकी फंडिंग लाइंस की रिक्वायरमेंट है, विजिबिलिटी बढ़ानी है, क्योंकि एडलाइंस जो है कंपनीज को ग्रो करने के लिए अपने जो है ग्लोबल प्रेजेंस भी अगर बनानी होती तो लिस्टिंग ऑन एन एक्सचेंज इज वन ऑफ दैट ऑप्शन। जस्ट वॉन्ट योर वन कमेंट ऑन द ओवरऑल करंट सिनेरियो, अ लॉट ऑफ कंपनीज वी हैव सीन के उन्होंने अपने प्रोस्पेक्टस भी अप्रूव करा लिए हैं, लिस्टिंग एप्लीकेशन एक तरह से अप्रूव हो जाती है, बट दे आर कंसिडरिंग करंट एनवायरनमेंट में इट्स नॉट ओके, मे बी शायद अभी रुक जाएं, थोड़ा सा टाइम वेट करें, सो व्हाट्स योर टेक ऑन दैट, डू यू थिंक अभी थोड़ा सा वेटिंग टाइम थोड़ा ज्यादा है, अभी आगे प्रिपरेशन ही कर रहे हैं एंड गोइंग फॉर लिस्टिंग अ बिट फार फेच्ड फॉर नाउ? वेरी रेलिवेंट क्वेश्चन अवेश, जो पिछले कुछ साल से जो मुल्क के भी हालात हैं और ओवरऑल ग्लोबल हालात हैं उसमें थोड़ी सी आईपीओ मार्केट डल हो गई है, एंड मैनी इशूअर्स जिन्होंने ये जो फैसला साजी है टू लिस्ट प्लस प्रिपरेशन है वो भी कर ली है, कुछ ऐसी कंपनीज हैं जिन्होंने प्रोस्पेक्टस का अप्रूवल करवाने का प्रोसेस भी शुरू कर दिया, बट एवरीबडी इज वेटिंग फॉर द राइट टाइमिंग। आपका जो पहले सवाल था कि टाइमिंग क्या होनी चाहिए, तो मैंने बता दिया था कि उसमें आपका ऑब्जेक्टिव होना चाहिए, उसमें आपको क्लैरिटी होनी चाहिए कि ट्रांसपेरेंसी गवर्नेंस अच्छी होगी, और बहुत सारी चीज़ें मैंने आपको बताई थी, बट एक और भी चीज़ बहुत ज़रूरी है इन केस ऑफ पाकिस्तान, तो वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, इज़ द टाइमिंग कि मार्केट के में आप कब आ रहे हैं। फॉर इंस्टेंस एक कंपनी है फार्मास्यूटिकल की, उस वो हमारे पास आती है, हमने उसको कहा कि आपको हम 10 का प्राइस अर्निंग मल्टीपल दिला देंगे क्योंकि मार्केट में प्राइस अर्निंग मल्टीपल चल रहा है 11, बट अगर प्राइस अर्निंग मल्टीपल जिस तरह आज हो गया 4 का, तो ऑब्वियसली वो मार्केट के मल्टीपल अगर 4 है और हम कह रहे हैं उस कंपनी को कि हम आपको 10 में सेल करेंगे, तो फिर वो जब मार्केट की कंडीशन चेंज हो जाती है तो फिर वो नहीं सेल हो सकता। तो उसके फिर दो ही ऑप्शन होते हैं, या तो हम कहते हैं कि आप वेट कर लें एंड वेट फॉर द मार्केट कंडीशंस टू इंप्रूव, और फिर हम उसको ये करते हैं कि आप अपनी प्राइसिंग को कम करें। जाहिर बात है जब प्राइसिंग कम करनी होती है तो वो भी कंपनी के लिए चैलेंज होता है कि वो चाहती है कि मैक्सिमाइज करें अपनी प्रोसीड्स को। तो आई थिंक पिछला कुछ साल डेढ़ साल पाकिस्तान के लिए भी अच्छा नहीं रहा, 2022 में सिर्फ 2 कंपनी लिस्ट हुई हैं, बट मैं देख रहा था कि यूएस में ये साल आफ्टर 2003 इज द वर्स्ट ईयर फॉर आईपीओ, तो दुनिया भर की जो आईपीओ से फंड रेजिंग है वो कुछ 60% 2022 में कम हुई है। तो जो बहुत सारे फैक्टर्स जो हमने इस वेबिनार में डिस्कस किए उसमें से एक फैक्टर हमने डिस्कस नहीं किया, बट वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि आपकी कंपनी को पैसों की ज़रूरत भी है, आपने अपने गवर्नेंस को भी सही कर लिया, आपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स को भी सही कर लिया, everything you have done, आपने consultant to the issue भी hire कर लिया, आपने prospectus के लिए apply भी कर दिया, but the overall economic condition of the country and the market condition are very very important for an IPO. इसीलिए जो आपका सवाल था कि मेरे ख्याल में तो वो companies जिनको जिन्होंने plan कर लिया उनको तैयारी शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि जब आप तैयार होंगे IPO के लिए तो market कंडीशन अच्छी होंगे, सो यू कैन इमिजिएटली गो इनटू द मार्केट एंड ऑफर। मगर जब मार्केट की कंडीशन अच्छी होंगी, फिर आपने फैसला किया, फिर फैसले के बाद आपने कंसल्टेंट हायर किया, वो 8-10 महीने आपने प्रिपरेशन में लगाया और उस दौरान मार्केट खराब हो गई, सो यू विल रिग्रेट दैट यू मिस द अपॉर्चुनिटी।
तो माय एडवाइस वुड बी टू ऑल द इश्यूअर कि अगर आप समझते हैं कि ये मुल्क के हालात, इकोनॉमी के हालात या मार्केट के हालात साल दो साल में बेहतर हो जाएंगे, जो हमें भी लगता है हो जाएंगे, तो आई थिंक तैयारी अभी से शुरू कर देनी चाहिए, बिकॉज प्रिपरेशन में एक टिपिकल फैमिली ओन्ड ऑर्गेनाइजेशन को कि प्रिपरेशन में ही 6 से 12 महीने लग जाते हैं सो दैट वो एबल होती हैं कि स्टॉक एक्सचेंज में अपनी एप्लीकेशन डाल सके। चले सर, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग एंड गिविंग अस इनसाइट्स रिगार्डिंग द टॉपिक एंड देन फिर ये आपने जो बात की क्या कंपनीज अगर अभी प्रिपरेशन मोड में चले जाएं तो दे कैन टारगेट मे बी 7 to 8 months टू गेट लिस्टेड एंड ओवरऑल वही वाली चीज है कि 7 to 8 months कंडीशंस विल बी अ बिट डिफरेंट सिचुएशन मे बी ओवरऑल ग्लोबल एनवायरमेंट भी थोड़ा टेंशन विल काम डाउन अ बिट comparatively what's happening now at now or previously what was going on. So I think issuers ke liye ye kafi kaam ki cheez hogi is cheez ko samajhna ke timing ka jo fayda jo is waqt time mila hai smooth is waqt jo hai wo they can benefit from it ke abhi preparation karke they can go it for the further and I think agar preparation karke if they decide even to hold on further I don't think there is any harm in that too kyunki company ki to behtri hi hoti hai if you are getting a better auditor and usi hisab se aap apne governance structure ko bhi aap improve karte hain so like company ki to value addition company mein hoti hi hai so thank you so much everyone for joining we will wrap up the discussion dekh lete hain koi question so maybe we can take a couple of questions away if there are any relevant questions let me just check there is a question for you sir if you want a total sum of money so there is someone they are targeting around 30 crores ready to raise around 30 crores so what is the best way to generate this amounts because since you mentioned ki aap 50 crore above pe jaate ho main board ke liye so I think that's why the person mentioned ki agar 30 crore hai to yeah, I think 30 crore regulatory requirement ke hisab se to normal counter par bhi ho sakta hai but considering ke jo cost benefit analysis ke liye I'll recommend ke jam counter is better but again jo overall company ke dynamics hai usko bhi dekhna padega agar anything above 50 crore hai to phir you can go to the normal counter also so I think recommended hai ke ye jam counter mein kare aur ab ek aapko achhi baat ye bhi ho gayi hai ke stock exchange ne clarify kar diya hai ke jo jam counter mein companies hain wo after 1 year can transfer their company ya migrate kar sakti hain to jam to normal counter तो अगर कोई छोटी कंपनी आ रही है और उसकी विश है कि वो बड़े काउंटर पे जाए तो वो वाली विंडो भी स्टॉक एक्सचेंज ने दी है दैट आफ्टर द स्मॉल काउंटर यू कैन माइग्रेट टू द लार्जर नॉर्मल काउंटर आफ्टर ईयर आई थिंक दैट आंसर्स द क्वेश्चन इन्होंने जो रेज किया था अनदर थिंग अनदर क्वेश्चन देयर इज समवन हैज मेंशनड मी अबाउट If the company needs funds, they can go for VC funding or going for listed company. What's the, which option is best? अब देखें, there are two different markets. Venture capital, startup market, वो एक अलग dynamics हैं. फिर एक private equity market है और फिर एक public markets हैं. तो हम जो बात कर रहे हैं, वो public markets का कर रहे हैं. यहाँ पे normally वो companies आती हैं. नॉर्मली जिसका कुछ ट्रैक रिकॉर्ड होता है तो जो पाकिस्तान में और दुनिया भर में ये जो स्टार्टअप फंडिंग हो रही है सीड कैपिटल की फंडिंग हो रही है और डिफरेंट सीरीज ऑफ फंडिंग हो रही है वो नॉर्मली वीसी मार्केट में ही प्राइवेटली ही हो रहा होता है और फिर वो जब मैच्योर हो जाती हैं जब रेवेन्यूज और प्रॉफिट आने शुरू होते हैं तो फिर जो सीड कैपिटल में या इनिशियल लेवल पे जिसने पैसे डाले होते हैं उसका एग्जिट जो होता है वो लिस्टिंग के थ्रू होता है तो आपका अगर सवाल यह है कि वेंचर कैपिटल और लिस्टिंग तो वो दो डिफरेंट चीज़ें हैं अगर आपका बिजनेस नया है जिसकी कोई हिस्ट्री नहीं है और आपके पास एक आइडिया है और वो आइडिया एक बहुत बड़े प्रॉब्लम को सॉल्व कर देता है तो इट्स रिकमेंडेड कि आप प्राइवेट कंपनी से जो वेंचर कैपिटलिस्ट हैं जो स्टार्टअप फंड करते हैं उनसे पैसा लें
चार छः आठ साल के बाद जब आपका बिजनेस मॉडल ऐसा हो जाए कि वो पॉजिटिव एबिटडा या पॉजिटिव ऑपरेटिंग प्रॉफिट जनरेट करने लगे, तो फिर आप उसको लिस्ट कराएं, जिससे प्राइस डिस्कवरी भी होगी और जिससे आपके जो इनिशियल इन्वेस्टर्स हैं जिन्होंने आपको इनिशियल लेवल पे फीड किया था या सपोर्ट किया था, उनको एग्जिट भी मिल जाएगा। सही। वन लास्ट क्वेश्चन, हाउ मच टाइम इट जनरली टेक्स फॉर अ फैमिली ओन्ड बिजनेस टू इम्प्रूव गवर्नेंस स्ट्रक्चर लाइक करेक्टिंग बुक्स ऑफ अकाउंट्स एंड एक्टिवेट द बोर्ड? दैट्स अ वेरी गुड क्वेश्चन। आई थिंक अब उसमें डिपेंड करता है कि वो जो फैमिली बिजनेस है उसका क्या स्टेटस है, बट नॉर्मली पाकिस्तान में जो गवर्नेंस के चीज़ें हैं और कंप्लायंस की चीज़ें हैं वो बहुत अच्छी नहीं होती। तो हमने देखा है कि कम से कम 6 से 9 महीने लग जाते हैं उनको अपना इंटरनल प्रिपरेशन करने के लिए, और उसके बाद कोई अराउंड अनदर 3 to 4 months फॉर अप्रूवल। तो ये मिला के कोई 12 महीने से 15 महीने का प्रोसेस है अगर आपकी तैयारी नहीं है। सो प्रिपरेशन एंड अप्रूवल में 1 साल 1.5 साल लग जाता है। तो मे बी अगर जस्ट टू एडिंग ऑन बोर्ड, अगर फैमिली ओन्ड बिजनेस है, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, तो ऑन द वन हैंड दे उनको अपनी बुक्स के साथ भी काम करना है, एंड ऑन द अदर हैंड उनको ट्रांजिशन फ्रॉम अ प्राइवेट टू अ पब्लिक अनलिस्टेड कंपनी हो जाना है, ताकि वो अपना बोर्ड बना लें, चीजें, वो करेक्ट, एक वो इसीलिए एसएससी मैं के कह साथ रहा हूँ उनके कि प्रोसेस हाँ, में। अगर एक कंपनी वेल मैनेज्ड है और उसकी गवर्नेंस स्टैंडर्ड सब सही हैं, तो वो तो आई थिंक विद इन 3 to 6 months उसकी अप्रूवल भी हो जाएगी और उसके पास पैसे भी आ जाएंगे और आईपीओ कंप्लीट हो जाएगा। बट ये 3 to 6 months होता है पोस्ट प्रिपरेशन। तो मेरे ख्याल में अगर उसमें 6 महीने या 9 महीने आप प्रिपरेशन के भी ऐड कर लें, जिसमें प्राइवेट कंपनी है या उसको पब्लिक लिमिटेड कंपनी करना है, फिर जो उनके शेयर्स हैं उनको डीमैट करना है, फिर उनके जो ऑडिटर्स हैं उनके उनके इश्यूज को रिजॉल्व करना है, फिर इसके अलावा जो फैमिली में जो दूसरे इश्यूज होते हैं बुक्स ऑफ अकाउंट्स के, तो आई थिंक टिपिकल पाकिस्तानी कंपनी को कम से कम 6 महीने रखते हैं प्रिपरेशन के लिए, और फिर इसके बाद आप हिसाब लगा लें कि 4 से 6 महीने लगते हैं फॉर स्टॉक एक्सचेंज एंड SECP अप्रूवल एंड मार्केटिंग एंड सेलिंग द शेयर्स टू द पब्लिक। सही सही। नाउ आई थिंक वी कैन, हमारे पास क्वेश्चंस भी आंसर हो गए, एंड वी हैड अ गुड डिस्कशन। थैंक यू सो मच सर फॉर योर टाइम। आप अपने बिजी टाइम से आपने निकाला फॉर अस एंड टू गिव गुड इंसाइट्स टू इट कैपिटल। आई होप कि लोगों को जो है ना अच्छे से समझ आया होगा कि किस तरह दे कैन गो फॉर द कैपिटल फॉर्मेशन। Thank you, Aves, and thank you, Pakistan Stock Exchange, for this. And I think it's pleasure talking to all of you. और अगर जो भी participants की कोई queries हैं, so they can contact me through social media or through email or through WhatsApp, and we will be happy to help you guys. I think मेरे ख्याल में ideal time यही है कि जब पाकिस्तान में slow down हो, तो आप अपनी चीजों को सही कर लें। और जिस तरह मैंने कहा कि कम से कम 6 महीने लगते हैं प्रॉपर बुक्स ऑफ अकाउंट्स और प्रिपरेशन के लिए, सो आई थिंक दिस इज द राइट टाइम टू स्टार्ट थिंकिंग एंड प्लानिंग फॉर लिस्टिंग, सो दैट जब आपकी मार्केट कंडीशंस सही हो, सो यू शुड बी प्रिपेयर्ड एंड यू शुड बी द फर्स्ट वन टू गेट द मैक्सिमम प्राइस। चलिए सर, थैंक यू सो मच, थैंक यू एवरीवन फॉर ज्वाइनिंग। वी विल नाउ क्लोज द डिस्कशन। अल्लाह हाफिज। थैंक यू, खुदा हाफिज।